हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। तो दोस्तों, आज हमारे गांव में भारी बारिश होने की संभावना में आज हमारे मंदिर के निकट एक छोटा सा जो पुल बनाया गया था, वहां पे देखिए दरार आ चुका है दोस्तों। यह पुल कभी भी गिर सकता है दोस्तों। और इस बारिश का सभी लोग मज़ा लेते हुए दोस्तों, देखिए हमारे दोस्त लोग बारिश को देखने गए थे कहीं, तो हम सभी भी वहीं पे गए थे बारिश को देखने के लिए कि क्या क्या किधर किधर क्या हुआ, इस बारिश का में नुकसान हुआ। तो देखिए दोस्तों, हमारे गांव के भी लोग भिन्न जगहों पर बारिश का मज़ा लेते हुए नज़र आ रहे हैं दोस्तों।